सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ओप्पो डिवाइस में मीडिया साउंड अगर आपका वर्क नहीं करता है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सिंपल, आपको यहाँ पे दो मेथड का यूज़ करना है, देन 100% आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है, पहला मेथड क्या है, आप अपने ओप्पो के डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या फिर अगर आपने ये तरीका यूज़ कर लिया फिर भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो लास्ट में आपको जाना होगा सेटिंग्स पे, एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है एडिशनल सेटिंग्स पे, एंड स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें और सिंपल आप अपने ओप्पो डिवाइस की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करें। ठीक है, इसमें जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से मीडिया साउंड में प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन अब आपकी ये प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। ओके, और सेटिंग्स को रीसेट करने से आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।